Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to online classes of Iqra Fast by Secondary Schools, our project of Iqra Education System. My dear students of class 8, we are going through unit number 4, Exploring Educational Opportunities. We have already covered reading comprehension along with reading comprehension exercises and one topic of language practice exercises. The first topic of language practice was narration, direct or indirect narration. Today in this video lecture, we will start the second topic given in our book, that is adverbs of manner. But before that, I have a question to you people, a very simple question. The question is a riddle. What belongs to you but is used more by others? What belongs to you but is used more by others? वो क्या चीज़ है जिसकी मिल्कियत तो आपके पास है, आप उसके मालिक हैं, लेकिन उसे इस्तेमाल आपसे ज़्यादा दूसरे करते हैं? I will give you the answer to this question in the end of this video. So wait for the answer. Meanwhile, you can think about it. What is that thing that belongs to you, but you do not use it more often? Others use it more often than you do. Okay? Adverb of manner. But before understanding adverb of manner, let's understand what adverb is. My brothers, adverb is a part of speech. There are apparently 8 parts of speech, but in modern English there are 9 parts of speech. I will tell them what they are. Noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. These are apparently 8 parts of speech, but in the modern English there is one more part of speech, and that is articles. Previously we used to consider article as an adjective, but now in modern English this is a separate individual part of speech. So I'll tell you again, you may count with me. Noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection, and articles. These are 9 parts of a speech and adverb is one of them. What are parts of a speech? You people have already studied about it. आप लोग पहले ही इस बारे में पढ़ चुके हैं कि parts of a speech क्या होते हैं. क्लास 6 में आप लोगों ने इसको बहुत डिटेल से पढ़ा था. पार्ट्स ऑफ स्पीच का मतलब होता है कि आपकी बातचीत में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज. हम इंग्लिश में जितने भी वर्ड्स यूज़ करते हैं वो इन्हीं 9 में से कोई एक होता है. कोई 10th पार्ट ऑफ स्पीच नहीं है इंग्लिश लैंग्वेज में. तो आप जितनी भी इंग्लिश में कम्युनिकेशन करते हैं, कॉन्वर्सेशन करते हैं, वो सारी कम्युनिकेशन, वो सारी कॉन्वर्सेशन इन्हीं 9 पार्ट से मिलकर बनती है. आई होप यू अंडरस्टैंड राइट नाउ. सो माय ब्रदर्स, एडवर्ब इज वन ऑफ दोज 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच एंड वी आर गोइंग टू स्टडी दैट एडवर्ब टुडे. आई हैव रिटन अ सिंपल डेफिनेशन ऑफ एडवर्ब ऑन द बोर्ड. अ वर्ड दैट डिस्क्राइब्स or modifies a verb, an adjective, or another adverb is called adverb. Adverb किसे कहते हैं? हर वो लव्ज जो किसी verb या adjective या किसी और adverb को describe करता है या modify करता है. Simple अल्फाज में बोलेंगे, a word that tells us more about a verb, adjective, or adverb.
ऐसा लफ्ज जो हमें किसी वर्ब या एडजेक्टिव या एडवर्ब के बारे में मजीद इंफॉर्मेशन देता है. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई से माई सिस्टर लेफ्ट द रूम क्विकली, माई सिस्टर लेफ्ट द रूम क्विकली, हाउ डिड माई सिस्टर लीव द रूम, क्या कैसे वो कमरे से बाहर निकली. क्विकली, द वर्ड क्विकली इज टेलिंग मी अबाउट हर लीविंग, के ये जो रूम से निकलने का जो काम हुआ वो कैसे हुआ, क्विकली हुआ. इसी तरह एक और एग्जाम्पल है, द पुलिसमैन ईजली कॉट द थीव, द पुलिसमैन ईजली कॉट द थीव, पुलिस ने चोर को आसानी से पकड़ लिया. कैसे पकड़ा, आसानी से पकड़ा, ठीक है, ईजली. सो द वर्ड ईजली एंड द वर्ड क्विकली इन दीज टू एग्जाम्पल्स आई हैव रिसेंटली गिवन यू आर एडवर्ब्स, ये एडवर्ब्स होते हैं, ठीक है. इसी तरह अगर मैं एक और एग्जाम्पल आपको दूं, माई मदर इज ब्यूटिफुल, मेरी वालदा ब्यूटिफुल हैं. हर शख्स के लिए अपनी वालदा दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन खातून होती है ना, आपके लिए आपकी वालदा, मेरे लिए मेरी वालदा, हर औलाद के लिए वालदा सबसे ज़्यादा खूबसूरत हस्ती होती है इस दुनिया की. और इसमें फैक्ट है, इसमें कोई दूसरी राय भी नहीं है, देर इज़ नो सेकेंड ओपिनियन अबाउट दिस थिंग, दैट एवरी मदर ऑफ दिस वर्ल्ड इज़ द मोस्ट ब्यूटिफुल लेडी. हर खातून जो माँ है, माँ के रूप में है, या इवन के बहन के रूप में है, बेटी के रूप में है, वो खूबसूरत है ना, अपने घर की मलका होती है ना, वालदा हमारी मलका है हमारे घर की. तो जब मैं कहता हूँ कि माई मदर इज़ ब्यूटिफुल, इसमें वर्ड ब्यूटिफुल एडजेक्टिव है ना. अगर मैं कहूँ कि माई मदर इज़ वेरी ब्यूटिफुल, ये वर्ड वेरी जो है वो ब्यूटिफुल को मॉडिफाई कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है, तो ये वेरी एडजेक्टिव हो गया, सॉरी एडवर्ब हो गया. तो इसी तरह डिफरेंट एडवर्ब्स हम अपनी रोज़मर्रा की बातचीत में इस्तेमाल करते रहते हैं. हमने ये बात की कि अ वर्ड दैट डिस्क्राइब्स और मॉडिफाइज अ वर्ब इन एडजेक्टिव और अनदर एडवर्ब इज कॉल्ड एडवर्ब, उसको हम एडवर्ब कहते हैं. अब मैं आपको बताता हूँ कि एडवर्ब कितने किस्म के होते हैं. आई हैव रिटन फाइव टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स ऑन द बोर्ड हियर, बट देर आर ओवरऑल 10 डिफरेंट टाइप्स ऑफ एडवर्ब्स. सो वी आर स्टडिंग only one type of adverb right now, and I'm telling you five types over here. The remaining five types I will tell you in class 9th, inshallah. Okay, so I'll tell you all 10 types of adverbs, five here in class 8 and five there in class 9th, inshallah ta'ala. So let's go through these five types of adverbs. Adverb of manner, the first type of adverb is adverb of manner, and this is the topic of language practice in unit number 4. We will discuss these adverbs in detail. Number 2 is adverb of time. Number 3, adverb of place. Number 4, adverb of frequency. And number 5, adverb of degree. My brothers, these are 5 different types of adverbs. Adverb of manner answers how does an action take place, ये काम कैसे होता है उसका जवाब एडवर्ब ऑफ मैनर देता है. When does an action take place, इस सवाल का जवाब एक काम कब होता है, एडवर्ब ऑफ टाइम इस सवाल का जवाब देता है. When does an action take place, काम कब होता है. For example, if I ask you how do you work, आप कैसे काम करते हैं, तो आप जब इस हाउ का जवाब देंगे वो ला महला एडवर्ब ऑफ मैनर में देंगे. आई वर्क क्विकली, आई वर्क ईजली, आई वर्क स्लोली, आई वर्क एंग्रली, इस हाउ का जवाब हमेशा एडवर्ब ऑफ मैनर में आता है. जबकि अगर मैं आपसे पूछता हूँ व्हेन डू यू वर्क, आप कब काम करते हैं, तो इसका जवाब आप ला महला एडवर्ब ऑफ टाइम में देंगे. आई वर्क नाउ, आई वर्क व्हेन, आई वर्क टुडे और आई वर्क लेटर, दीज आर द पॉसिबल एग्जाम्पल्स आई हैव रिटन ऑन द बोर्ड. ओके,
There are many more adverbs apart from these examples which I have given you on the board. ये जो मैंने board पर आपको examples दी हैं, ये तो limited examples हैं. तीन चार examples मैंने आपको दी हैं. वरना हर adverb की कई कई examples हैं. Clear हो गई बात? तो ये परेशान मत होइएगा कि सिर्फ ये ही हम इस्तेमाल कर सकते हैं. यहाँ मैंने हर एक examples के आगे at, set, ra लिखा है. etc is the short form of at, set, ra. et CETRA, ET at, CETRA, cetera, at, cetera is a latent phrase. ये एक लातिनी जबान का फ्रेज है और इसका मतलब इंग्लिश में होता है the things like mentioned और उर्दू में होता है वगैरह वगैरह. हम उर्दू में तो दो मरतबा वगैरह वगैरह बोलते हैं, इंग्लिश में हम कभी भी एटसेट्रा दो दफ़ा नहीं बोलते, एक ही मर्तबा एट सेट रा बोलते हैं और इसका मतलब है वगैरह वगैरह. क्लियर हो गई बात? तो एट सेट रा की शॉर्ट फॉर्म है ईटीसी. मैंने आपको बताया कि एट सेट रा एक फ्रेज है, दो अल्फाज से मिलकर बना है. इसमें ईटी एट एक लफ्ज है और सीईटीआर सेट्रा एक अलग वर्ड है. इन दो वर्ड्स से मिलकर एट सेट्रा बना है और यहां मैंने एट सेट्रा हर एग्जाम्पल्स के आगे लिखा है. इसका मतलब कि इन जैसे और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं जो कि एडवर्ब्स हैं. एडवर्ब ऑफ टाइम जवाब देता है व्हेन, ठीक है, जबकि एडवर्ब ऑफ प्लेस जवाब देता है वेयर. वेयर डू यू वर्क, अगर आपसे सवाल किया जाए वेयर डू यू वर्क, आप कहाँ काम करते हैं, तो इसका जवाब ला महाला एडवर्ब ऑफ प्लेस में आएगा. आई वर्क हेयर, आई वर्क वेयर, I work everywhere, whatever. और भी बहुत सारे adverbs होते हैं, उसमें आप जवाब दे सकते हैं. Number four है adverb of frequency, और adverb of frequency जवाब देता है how often का. अगर आपसे पूछूं मैं how often do you work, आप कब कब काम करते हैं, कितनी मरतबा काम करते हैं, कब कब या कितनी मरतबा, how often do you work, तो इसका जवाब आप ला महाला adverb of फ्रीक्वेंसी में देते हैं. आई ऑलवेज वर्क, आई ऑफन वर्क, आई नेवर वर्क. ओके, देन कम्स एडवर्ब ऑफ डिग्री. ये एडवर्ब ऑफ डिग्री जवाब देता है टू व्हाट एक्सटेंट, किस हद तक. अगर मैं आपसे पूछूं टू व्हाट एक्सटेंट डू यू वर्क, टू व्हाट एक्सटेंट डू यू वर्क, आप किस हद तक काम करते हैं, तो आप जवाब देंगे लामाला एडवर्ब ऑफ डिग्री में I extremely work or I work extremely, I work much, I work less, मैं ज़्यादा काम करता हूँ, मैं कम काम करता हूँ, whatever. So now you have understood these five different types of adverbs and after this I'm going to share an image with you people, that is an image of adverbs. You people may take a screenshot of that image. Okay, I hope you people have taken that screenshot of that particular image I showed you just before. And now we will go through adverb of manner. Adverb of manner कौन से होते हैं जो जवाब देते हैं how का. These adverbs tell us how something happens. Adverbs of manner हमें बताते हैं कि जुमले में जो काम हुआ है, action हुआ है, जो वर्ब हुआ है वो कैसे हुआ है, हाउ कैसे हुआ है, कैसे होता है या कैसे होगा, वॉट एवर टेंस कोई भी हो, लेकिन इट आंसर्स हाउ समथिंग हैपन्स. क्लियर? नाउ आई एम गोना टेल यू हाउ वी मेक एडवर्ब्स. एडवर्ब्स कैसे बनते हैं, यहां तक आपको आई होप बात समझ में आ गई है कि हम एडवर्ब्स की कितनी टाइप्स पढ़ चुके हैं. फाइव डिफरेंट टाइप्स आई हैव टोल्ड यू. Adverb of manner, adverb of time, adverb of place, adverb of frequency and adverb of degree. ये पांच मैंने आपको बताया, लेकिन हम डिटेल में एडवर्ब ऑफ मैनर को पढ़ रहे हैं, ठीक है जी. इस टॉपिक में मैं आपको बहुत सारे एडवर्ब सिखाऊंगा. क्लियर है? अच्छा जी, एडवर्ब ऑफ मैनर हमें बताता है कि हाउ समथिंग हैपेंस. ये बात तो हमें समझ में आ गई. अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हम एडवर्ब कैसे बनाते हैं. एडवर्ब बनाने का तरीका आपको मैं सिखाता हूं.
हम एडवर्ब्स एडजेक्टिव से ही बनाते हैं। जितने भी एडजेक्टिव्स होते हैं तकरीबन सब के ही एडवर्ब्स बन सकते हैं, तकरीबन, ठीक है। तो हम एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाते हैं। आप ये देख सकते हैं कि मैंने यहाँ तीन एग्जांपल्स लिखी हैं और तीन टाइप के एडवर्ब एडजेक्टिव्स और एडवर्ब्स लिखे हैं और हर उसमें दो दो एग्जांपल्स मैंने दिए। क्विक क्विकली, प्राउड प्राउडली, लकी लकीली, एंग्री एंग्रीली, नोबल नोबली, पॉसिबल पॉसिबली। अब मैं आपको ये समझाता हूँ कि एडजेक्टिव से एडवर्ब कैसे बनाते हैं। माय ब्रदर्स, किसी भी एडजेक्टिव में एल वाई का इजाफा करने से एक एडवर्ब बन जाता है, वो एडजेक्टिव एडवर्ब में कन्वर्ट हो जाता है। क्विक एडजेक्टिव है, एल वाई लगा दिया क्विकली। प्राउड एडजेक्टिव है, एल वाई लगा दिया प्राउडली। ये तो सिंपल एडजेक्टिव्स और एडवर्ब्स का इस्तेमाल है कि ऐसे एडजेक्टिव्स जिसमें हम एल वाई लगाकर एडवर्ब बना देते हैं, ये तो बहुत सारे हैं, ठीक है। लेकिन कुछ एडजेक्टिव्स ऐसे होते हैं जिनके आखिर में वाई आ रहा होता है। जब भी किसी एडजेक्टिव के आखिर में वाई आ रहा हो और आपको उसका एडवर्ब बनाना है तो आप वाई को ड्रॉप कर देंगे, वाई को हटा देंगे, वाई की जगह आई लगाएंगे, फिर उसके बाद एल वाई लगा देंगे। देखें, इसमें लकी में भी वाई हटा दिया, आई लगाया और एल वाई का इजाफा कर दिया, लकीली हो गया। एंग्री से भी वाई हटा दिया, आई लगाया और एल वाई का इजाफा कर दिया, एंग्री हो गया। तो दूसरा तरीका क्या है हमारे पास कि अगर किसी एडजेक्टिव के आखिर में वाई आ रहा होगा तो हम वाई को हटाकर आई लगाएंगे और फिर एल वाई का इजाफा कर देंगे। इज दैट क्लियर? अच्छा जी, उसके बाद थर्ड टाइप के एडजेक्टिव्स हमारे पास अगर हो कि जिनके आखिर में एल ई आ रहा हो, एल ई आ रहा हो, देखिए नोबल पॉसिबल, एल ई अगर आखिर में आ रहा हो तो हम उस एडजेक्टिव को एडवर्ब में कन्वर्ट करने के लिए उस ई को हटा देंगे और वाई लगा देंगे। ई हटा दिया, वाई लगा दिया। क्लियर हो गई बात? तो तीन तरह की बातें हमारे सामने आई कि अमूमी तौर पर, आम तौर पर हम किसी भी एडजेक्टिव में एल वाई लगाकर एडवर्ब बना देते हैं, पहली बात। अगर कुछ एडजेक्टिव्स ऐसे हो या कोई एडजेक्टिव ऐसा हो जिसके आखिर में वाई आ रहा हो तो आप वाई को हटाकर आई लगाएंगे फिर एल वाई लगाएंगे। क्लियर? तीसरे किस्म के एडजेक्टिव्स की हमने बात की कि अगर किसी एडजेक्टिव के आखिर में एल ई आ रहा है तो हम ई हटाकर एल के साथ वाई लगा देंगे। और तीनों एग्जांपल्स मैंने आपको बोर्ड पर दी हुई हैं। नाउ वी विल डू एक्सरसाइज नंबर 4। एक्सरसाइज नंबर 4 इन आवर बुक ऑन पेज नंबर 79। एवरीबॉडी ओपन पेज नंबर 79 इन योर बुक्स। पेज नंबर 79। यस, यू पीपल हैव टू डू दिस एक्सरसाइज इन योर बुक। आपको ये एक्सरसाइज बुक में करनी है और मैं इसका होम असाइनमेंट दूंगा। सो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू मेंशन इंग्लिश एंड इस्लामिक डेट ऑन द टॉप फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर यू स्टार्ट योर वर्क। अपना काम शुरू करने से पहले आप पहले तो डेट्स मेंशन करेंगे इंग्लिश और इस्लामिक, उसके बाद आप एक्सरसाइज 4 पर आएंगे। एक्सरसाइज 4 में आप देख सकते हैं आपको चार कॉलम्स दिए हुए हैं, चार कॉलम्स गिवन है आपके पास। एक्सरसाइज 4 कहती है फॉलो द रूल्स अबव एंड फिल द फॉलोइंग टेबल, डू इट इन योर नोटबुक्स। लेकिन आपको ये बुक में ही करना है, नोटबुक में नहीं करना। पहला कॉलम जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है ग्लैड, क्लेवर, पुअर, सडन, क्विक, चीप, पेशेंट, रियल, प्रॉपर। ये सारे एडजेक्टिव्स आपको दिए हुए हैं। इन सारे एडजेक्टिव्स में कौन सा रूल अप्लाई होगा? जी, ये तीन रूल्स आपके सामने लिखे हुए हैं, जरा देखिए और बताइए कौन सा रूल अप्लाई होगा। ये जो एडजेक्टिव दिए ग्लैड, क्लेवर, पुअर, सडन, क्विक, चीप, पेशेंट, रियल एंड प्रॉपर, इनमें देखिए क्या रूल नंबर 3 अप्लाई होगा? क्या इनके आखिर में एल ई आ रहा है? नहीं। वेरी गुड। क्या इनके आखिर में वाई आ रहा है? नहीं। एक्सेलेंट, वेरी गुड। तो रूल नंबर 1 अप्लाई होगा, इसके ऊपर सिर्फ हम एल वाई लगाकर एडवर्ब बना देंगे। कॉलम नंबर 2 देखते हैं, इसमें लिखे हुए हैं वर्ड्स हंग्री, लेजी, नोइजी, इजी, एंग्री, हैवी।
एक्सेलेंट, वेरी राइट। रूल नंबर टू अप्लाई होगा, हम वाई हटाकर आई लगाएंगे और फिर उसके बाद एल वाई का इजाफा कर देंगे। कॉलम नंबर थ्री देखते हैं, ट्रू, सिंपल, जेंटल, कंफर्टेबल, पॉसिबल, आइडल। तो इसमें आप देख रहे हैं कि आखिर में ई आ रहा है और ये रूल नंबर थ्री है। वेरी करेक्ट, रूल नंबर थ्री है कि हम ई को हटाकर एल वाई का इजाफा करते हैं। एक्सेलेंट। फिर कॉलम नंबर फोर देखिए, होपफुल, थैंकफुल, ग्रेटफुल, केयरफुल एंड पीसफुल। ये जो वर्ड्स या एडजेक्टिव्स दिए हुए हैं इसमें हम सिंपली एल वाई का इजाफा करते हैं। ये रूल नंबर टू और रूल नंबर थ्री के अलावा जितने भी एडजेक्टिव्स होंगे वो एल वाई लगाकर एडवर्ब में कन्वर्ट होंगे। दिस इज योर होम असाइनमेंट, डू एक्सरसाइज फोर इन द बुक ऑन पेज नंबर 79। पेज नंबर 79 पर गिवन एक्सरसाइज नंबर फोर आपको करनी है और ये बुक में ही करनी है, लेकिन आप पहले इसकी डेट मेंशन करेंगे इंग्लिश एंड इस्लामिक एंड देन आफ्टर यू विल डू दिस एक्सरसाइज। ओके, आई होप दिस इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू एंड यू विल डू इट एज सून एज यू फिनिश दिस वीडियो इंशाल्लाह। ओके, नाउ इज द टाइम टू आंसर द क्वेश्चन व्हिच आई आस्क्ड एट द बिगिनिंग ऑफ दिस वीडियो, व्हाट बिलोंग्स टू यू बट इज यूज्ड मोर बाय अदर्स। वो क्या चीज है जो मिल्कियत तो आपकी है लेकिन इस्तेमाल उसे ज्यादातर दूसरे लोग करते हैं। आपके कपड़े नहीं, आपकी गाड़ी नहीं, आपके मोबाइल नहीं, आपकी दूसरी चीज़ें नहीं, आपके बैग नहीं, आपकी किताबें नहीं, ये सारी चीज़ें तो आप खुद ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ना, दूसरे तो इस्तेमाल नहीं करते ज़्यादा। ओके, द आंसर इज योर नेम, आपका नाम। व्हाट बिलोंग्स टू यू बट इज यूज मोर बाय अदर्स, सो योर नेम बिलोंग्स टू यू बट इज यूज मोर बाय अदर्स। आई होप यू एंजॉयड दिस रिडल। We will do some more exercises in the next video lecture. Till then, take very good care of yourselves. Stay home, stay happy, stay healthy, and take more and more healthy diet. Do more exercise as you have more and more time in your home staying. So you can do exercise, do much exercise, take very good diet, take more proteins and carbohydrates, vitamins and minerals. And we will meet again in the next video lecture. Till then, take very good care of yourselves. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.